आरे जंगल में अब तक 2141 पेड़ काटे जा चुके हैं, जिससे स्थानीय लोग काफी दुखी हैं। इसी के चलते मुंबई के आरे कॉलोनी के स्थानीय लोगों ने काटे गए पेड़ों को श्रद्धांजलि दी। सुप्रीम कोर्ट ने मुंबई के आरे कॉलोनी में मेट्रो कार शेड बनाने के लिए पेड़ों की कटाई तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी है, जिसके बाद आरे कॉलोनी के लोगों ने कटे पेड़ों को मोमबत्ती जलाकर श्रद्धांजलि दी। अब तक इस जंगल से 2141 पेड़ काटे जा चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक याचिका पर सुनवाई करते हुए पेड़ों की कटाई रोकने का फैसला सुनाया था। 21 अक्टूबर को अगली सुनवाई होगी। ग्रेटर नोएडा के एक छात्र के पत्र को सुप्रीम कोर्ट ने PIL मानकर आरे के मुद्दे पर सुनवाई की थी। मुंबई में मेट्रो के विस्तार का काम चल रहा है। 2014 में शुरू हुए मेट्रो प्रोजेक्ट का पहला फेज वर्सोवा से लेकर घाटकोपर तक पूरा हो चुका है। इसके विस्तार के बाद मेट्रो को पार्किंग शेड की जरूरत पड़ी। पूरी मुंबई खंगालने के बाद मेट्रो परियोजना से जुड़ी कंपनी को आरे कॉलोनी शेड निर्माण के लिए सही जगह लगी। आरे कॉलोनी को आरे जंगल भी कहते हैं। इस इलाके में पेड़ पौधों की भरमार है। आरे कॉलोनी की ग्रीनरी ही इसकी पहचान है। मेट्रो शेड निर्माण के लिए इस साल अगस्त में BMC के सामने मुंबई मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने एक प्रस्ताव रखा। प्रस्ताव में कहा गया कि मेट्रो शेड निर्माण के लिए आरे कॉलोनी के कुछ पेड़ों को काटे जाने की जरूरत है, जिसके बाद BMC ने पेड़ों को काटे जाने की मंजूरी दे दी। मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के प्रस्ताव के मुताबिक कुल 2702 पेड़ों में से 2238 पेड़ों को काटा जाना था और बाकी को यहां से ट्रांसफर किया जाना था। हालांकि इस फैसले के बाद से ही मुंबई वासी गुस्से में थे और अब कटे पेड़ों को श्रद्धांजलि देकर अपना दुख जताया है। ब्यूरो रिपोर्ट, युवा प्रेस।